हाय गाइस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल बनी मोटो व्लॉग्स। और आई होप आप सब लोग अच्छे रहेंगे। और आज का जो वीडियो है डायरेक्ट बाइक से शुरू हो रहा है क्योंकि कुछ प्लान नहीं था, अचानक भयानक में हो गया सब प्लानिंग। तो आज हम लोग मनोर जा रहे हैं, उधर एक वाटरफॉल है, उसको एक्सप्लोर करने जा रहे हैं। सो लेट्स गो। सो गाइस, फाउंटेन होटल हम लोग ने जस्ट अभी क्रॉस किया है। फाउंटेन होटल से मनोर 70 किलोमीटर्स है अप्रॉक्सीमेटली। सो अभी हम लोग ने डिसाइड किया है कि डायरेक्ट उधर ही जाके रुकेंगे। सो लेट्स गो। असली प्रॉब्लम गाइस अभी शुरू होती है क्योंकि बारिश शुरू हो गई है। तो शायद वीडियो थोड़ा सा ख़राब दिखे आपको, लेकिन थोड़ा सा एडजस्ट कर लेना। गाइस फाइनली हम लोग ने एक स्टॉप लिया खाली फ़ोटोज़ निकालने के लिए, क्योंकि यहाँ का बैकग्राउंड और व्यू बहुत अच्छा था इसके लिए। गाइस फाइनली हम लोग मनोर विलेज पहुँच गए। बोर्ड दिखेगा मनोर का और ब्रिज के नीचे से जाना है, लेफ़्ट लेना है तो मनोर विलेज पहुँच जाएंगे आप। और ये एंट्रेंस है मनोर विलेज का। गाइस राइट ना हम लोग मनोर विलेज के अंदर है और ये आई गेस मार्केट एरिया है यहाँ का। और इट वाज नॉट दैट बिजी।
हाय गाइस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल बनी मोटो व्लॉग्स। और आज हम लोग एक्सप्लोर करने के लिए आए वापस से। कौन सा डैम है ये? मनोरी डैम ना। सो गाइस, मनोरी डैम एक्सप्लोर करने के लिए आए। मनोर डैम। ट्राइपॉड की सही सख्त जरूरत है। भाई अमन, तेरे को डर नहीं लगा चढ़ते डे? ओ हो। ओके तो ये कहाँ से आ गया? इधर आते कहाँ से है? मैं बोला था ना यहाँ से आएगा ये रोड, वहाँ से घूम के आते। ज़्यादा गंदा है। शायद कोई रास्ता रहेगा। ओह क्या व्यू है यार। अरे माच ब्लॉगर लाइफ। ओ भाई ये वीडियो यहीं पे एंड होता है। इफ़ यू एंजॉयड माई वीडियो प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब माई चैनल एंड प्रेस द बेल आइकन टिल वी मीट इन नेक्स्ट वीडियो।